नमस्कार दोस्तों, बिहार एसएससी के टाइपिंग टेस्ट एवं फिजिकल टेस्ट से जुड़ी अपडेट आ चुकी है। खुद बिहार एसएससी के सचिव के द्वारा ये अपडेट दी गई है। तो चलिए जानते हैं बिहार एसएससी का टाइपिंग टेस्ट एवं फिजिकल टेस्ट कब तक होंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बीएसएससी 12,140 कर्मचारियों की नियुक्ति 7 साल में नहीं कर सका, लगेगा और समय। ये अपडेट 29 जून 2021 शाम 7:40 पर आई है, यानी कि अभी अभी ये अपडेट आई है। जागरण संवाददाता पटना। बिहार कर्मचारी चयन आयोग 7 वर्ष में भी प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा की प्रक्रिया पूर्ण नहीं कर पाया है। स्थिति यह है कि अभी भी इसकी कवायद पूरी करने में 2 महीने और लगेंगे। आयोग की ओर से टाइपिंग टेस्ट व शारीरिक दक्षता परीक्षा ली गई है, लेकिन इसके लिए भी गति काफ़ी शिथिल है। इससे छात्रों में आक्रोश है। इसके लिए कई बार अभ्यर्थी आयोग कार्यालय में प्रदर्शन भी कर चुके हैं। बिहार एसएससी की ओर से वर्ष 2014 में राज्य के 2 दर्जन से अधिक विभागों में 12,140 पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किए गए थे। इस परीक्षा के लिए लगभग 18 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। आयोग की ओर से पहली बार 29 जनवरी 2017 एवं 5 फरवरी 2017 को परीक्षा आयोजित की गई। इसमें प्रश्न पत्र लीक का मामला उठने के बाद परीक्षा रद्द कर दी गई। मामले में सरकार ने एसआईटी गठित की थी। इसमें तत्कालीन अध्यक्ष व सचिव पर गिरफ्तारी की तलवार लटकी थी। मामले में अब भी सचिव जेल में है। रोक हटते ही होगा टाइपिंग टेस्ट। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने कहा कि प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा के अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट के लिए सेंटर का चयन हो चुका है। शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए भी पुलिस विभाग एवं वन पर्यावरण एवं जलवायु विभाग से पत्राचार किया गया है। अभी कोरोना संक्रमण को लेकर परीक्षा लेने को लेकर सरकार की रोक है। रोक हटते ही टाइपिंग टेस्ट लेने की तिथि निर्धारित कर दी जाएगी। तो बिहार एसएससी सचिव का कहना है कि जैसे ही सरकार द्वारा लगाए गए रोक को हटाए जाते हैं, उसके बाद आपके टाइपिंग टेस्ट डेट को फाइनल कर दिया जाएगा। यानी कि 6 जुलाई के बाद आपके टाइपिंग टेस्ट डेट को फाइनल किया जा सकता है, क्योंकि संभावना है कि 6 जुलाई के बाद सरकार द्वारा लगाए गए रोक को हटाया जा सकता है। तो बिहार एसएससी के टाइपिंग टेस्ट एवं फिजिकल टेस्ट से जुड़ी जैसे कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी, हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए हम मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।